नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। और अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और घंटी बजाना ना भूलें। दोस्तों, आज हम बात करते हैं मौसमी जुखाम के बारे में। जी हाँ, मौसमी जुखाम के इलाज में हल्दी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। बहती नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं लें। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा और तत्काल आराम मिलेगा। यदि नाक बंद है तो दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और जीरे के बीजों को बराबर मात्रा में लेकर एक सूती कपड़े में बांध लें और इसे सूंघें। इससे आपको छींकें आएंगी और आपको आराम मिलेगा। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और काढ़ा बना 1 कप काढ़ा पीने से आपको लाभ मिलेगा। हालांकि जुखाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए ही रहते हैं, लेकिन खान पान की आदतों को लेकर हम काफ़ी सतर्क रहना चाहिए और यदि जुखाम वगैरह के लक्षण दिखाई दें तो समुचित दवाओं आदि से इलाज करना चाहिए। जुखाम और फ्लू आदि से बचाकर हमको रखते हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। इसी तरह तुलसी और बासा की पत्तियां पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इससे खांसी और दमा में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। आगे हम बात करते हैं, हमारे भोजन में अनेक ऐसी सब्जियां हैं जिन्हें प्रतिदिन प्रयोग करके हार्ट की समस्या हम दूर कर सकते हैं। जैसे प्याज का प्रयोग सलाद के रूप में कर सकते हैं। इसके प्रयोग से रक्त का प्रवाह ठीक रहता है। कमज़ोर हृदय होने पर जिसको घबराहट होती है या हृदय की धड़कन बढ़ जाती है, उनके लिए प्याज बहुत ही लाभदायक माना जाता है। टमाटर, इसमें विटामिन सी, बीटा-कैरोटीन, लाइकोपेन, विटामिन ए और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में होता है। इससे दिल की बीमारी खतरा कम हो जाता है। लौकी, इसे घिया भी कहते हैं। इसके प्रयोग से कोलेस्ट्रॉल का स्तर सामान्य अवस्था में आना शुरू हो जाता है। ताज़ी लौकी का रस निकालकर पुदीने की पत्ती, तुलसी की पत्ती डालकर दिन में 2 बार पीना चाहिए। लहसुन, भोजन में इसका प्रयोग करें। खाली पेट सुबह के समय 2 कलियां पानी के साथ निगल लें। यह आपको काफ़ी फ़ायदेमंद महसूस होगी। गाजर, बढ़ी हुई धड़कन को कम करने के लिए गाजर बहुत ही लाभदायक है। गाजर का रस पिएं, सब्जियां खाएं, वह सलाद के रूप में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको ये खबर पसंद आई है तो आप इस खबर को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप ऐसी खबर और सुनना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।